अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। तो आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार सी चिकन ब्रेड रोल की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसको बनाना बेहद आसान। तो सबसे पहले यहाँ पर जी एक पैन लेंगे। अब इसके अंदर हम 2 से 3 टेबलस्पून ऑयल शामिल करेंगे। 1 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करेंगे और 1-2 मिनट के लिए अदरक लहसुन के पेस्ट को हम फ्राई करेंगे ताकि इसकी स्मेल वगैरह ख़त्म हो जाए। तो अब इसके अंदर हम शामिल करेंगे जी स्प्रिंग अनियन, जो मैंने फ्रीज़ करके रखे हुए थे, वो हम इसके अंदर 1 कप शामिल कर देंगे और 2 से 3 मिनट के लिए हम इसको भी अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर जी अनियन हमारे फ्राई हो चुके थे। अब इसके अंदर वाइल्ड श्रेडेड चिकन शामिल करेंगे 1 कप और 2 मिनट के लिए इसको भी अच्छी तरह से हम भून लेंगे प्याज के साथ। तो यहाँ पर चिकन को भी मैंने अच्छी तरह से भून लिया था। अब इसके अंदर हम शामिल करेंगे 1 कप मैंने गाजर ली थी, 1 कप बंद गोभी और 1 कप ही मैंने शिमला मिर्च ली थी, जिसको मैंने क्यूब में कट कर लिया था। अब सबसे पहले हम इसके अंदर गाजर ऐड करेंगे। गाजर डालने के बाद हम इसको 2 से 3 मिनट तक अच्छी तरह से हम इसको भून लेंगे। जो गाजर होती है ये टाइम लेती है गलने में। अब इसके अंदर 2 से 3 टेबलस्पून हम इसके अंदर छना हुआ मैदा शामिल करेंगे। मैदे को हम 2 से 3 मिनट के लिए अच्छी तरह से भून लेंगे लो फ्लेम पर। तो यहाँ पर जी मैदे को मैंने भून लिया था। अब इसके अंदर हम दूध शामिल करेंगे और अब इसके अंदर हम 1 कप के करीब हम इसके अंदर दूध शामिल कर देंगे। फ्लेम को हम अभी लो ही रखेंगे। दूध डालने के बाद हम चम्मच को अच्छी तरह से चलाएंगे और मीडियम आंच पर हम इसको चलाते रहेंगे। अब इसके अंदर स्पाइसेस ऐड करेंगे। 1 टेबलस्पून नमक शामिल करेंगे, 1 टेबलस्पून रेड चिली फ्लेक्स शामिल करेंगे, 1 टेबलस्पून काली मिर्चों का पाउडर शामिल करेंगे, 1 टेबलस्पून धनिया पाउडर शामिल करेंगे, हाफ टेबलस्पून हम इसके अंदर भुना कुटा जीरा शामिल करेंगे, हाफ टेबलस्पून हम इसके अंदर चाट मसाला पाउडर शामिल करेंगे, 1 टेबलस्पून हम इसके अंदर चिकन पाउडर शामिल करेंगे। मसालों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। 1 टेबलस्पून हम इसके अंदर सोया सॉस शामिल करेंगे और जो बाकी के वेजिटेबल थे, शिमला मिर्च और बंद गोभी जो हमने कटी हुई रखी हुई थी, वो भी हम इसके अंदर ऐड कर देंगे और चम्मच को चलाते रहेंगे ताकि फिलिंग हमारी नीचे नहीं लगे। चार से 5 मिनट हम अच्छी तरह से फिलिंग को पका लेंगे। थिक होना स्टार्ट हो जाएगी तो फिर हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। तो यहाँ पर जी फिलिंग हमारी रेडी हो चुकी थी। अब इसके अंदर हम गार्लिक सॉस ऐड करेंगे 2 से 3 टेबलस्पून और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसके अंदर हम शामिल करेंगे मेयोनीज़ 2 से 3 टेबलस्पून। फ्लेम को हम ऑफ करेंगे। ऑफ करने के बाद ही हम ये सारी चीज़ें डालेंगे, केचप और मेयोनीज़। एक बार अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब फिलिंग को हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। तब तक हम ब्रेड के किनारों को हम कट कर लेते हैं। तो यहाँ पर जी मैंने एक बड़ी ब्रेड ली थी। अब इसकी किनारों को हम छुरी की मदद से कट कर लेंगे। जो इसके किनारे हैं इसको हम एक साइड पे रख लेंगे। इसके हम ब्रेड क्रम्स बना लेंगे, इसको हम फेंकेंगे नहीं। वैसे करके चारों तरफ से हम इसके किनारों को कट कर लेंगे। तो यहाँ पर जी मैंने ब्रेड के सारे किनारों को कट कर लिया था। जितने मुझे चाहिए थे उतने मैंने कट कर लिए थे।
सबसे पहले हम एक ब्रेड का स्लाइस रखेंगे। तो यहाँ पर ये फिलिंग हमारी ठंडी हो चुकी थी। 1 टेबलस्पून हम इसके ऊपर फिलिंग रखेंगे और सारे ब्रेड के ऊपर अच्छी तरह से चम्मच की मदद से लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने फिलिंग लगा दी थी। अब दूसरे ब्रेड का स्लाइस हम इसके ऊपर रख देंगे और इसका एक सैंडविच हम तैयार कर लेंगे। आप चाहे तो इसी तरह भी इसको खा सकते हैं, कोई मसला नहीं। और मैं इसको फ्राई करूँगी और दरमियान से हम छुरी की मदद से इसको कट कर लेंगे। आप इसकी कोई भी शेप बना सकते हैं। फिर से वही प्रोसेस करेंगे। सबसे पहले हम ब्रेड लेंगे। अब इसके ऊपर हम 1 टेबलस्पून फिलिंग रखेंगे और ब्रेड के ऊपर अच्छी तरह से हम लगा देंगे। फिर इसके ऊपर हम दूसरी ब्रेड रखेंगे। ऐसे करके मैंने दूसरा स्लाइस भी इसके ऊपर रख दिया था। दरमियान से फिर से कट कर लेंगे। तो इसी तरह मैंने सारे सैंडविच इसके तैयार कर लिए थे। इसको हम एक साइड पे करेंगे। इस टाइम पर आके आप इसको फ्रीज़ करना चाहते हैं तो फ्रीज़ भी कर सकते हैं। 1 माह के लिए बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। सिर्फ लोग बैग के अंदर आप डालकर रख लीजिएगा। जब भी कोई मेहमान आए या आपका दिल चाहे आप इसको खा सकते हैं। तो यहाँ पर जी मैंने 1 टेबलस्पून मैदा लिया था और 1 कप मैंने इसके अंदर पानी डाला था। 1 अंडा मैंने लिया था। इसका मैंने लिक्विड तैयार कर लिया था। तो लिक्विड के अंदर हम इसको ब्रेड को डिप करेंगे और फिर इसके ऊपर हम ब्रेड क्रम्स लगाएंगे। तो ऐसे करके सारे हम चिकन ब्रेड रोल रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया था। ऑयल हमारा गर्म हो चुका था। जो हमने ब्रेड क्रम्स लगा कर रखे हुए थे ब्रेड, सारे हम इसको फ्राई कर लेंगे। जितने पैन के अंदर आएंगे उतने हम फ्राई कर लेंगे। बाकी का बैच हम बाद में फ्राई करेंगे। 2 मिनट के बाद हम ब्रेड को इसकी साइड को हम चेंज करेंगे। हिलाते जलाते हम इसको मीडियम आंच पर पका लेंगे। यहाँ पर जो ब्रेड हमारे फ्राई हो रहे थे इसको हम निकाल लेंगे। तो जो ब्रेड हमारे फ्राई हो गए थे इसको मैंने निकाल लिया था और बाकी के मैंने फ्राई होने के लिए रख दिए थे फिर से। तो यहाँ पर जी मैंने सारे ब्रेड रोल फ्राई कर लिए थे। अब सर्विंग को डिश के अंदर शामिल करेंगे। तो यहाँ पर जी एक कटोरी लेंगे। अब इसके अंदर हम केचप शामिल करेंगे। आप इसको रायते के साथ भी और मायोनीज़ के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर जी मज़ेदार से चिकन ब्रेड रोल हमारे रेडी हो चुके थे, जो कि मेरी फैमिली में बच्चों और बड़ों को माशाल्लाह से बहुत ज़्यादा पसंद आए थे। तो सभी ने बहुत ज़्यादा तारीफ़ की थी। अगर आप भी चाहते हैं कि हमारी फैमिली तारीफ़ करे तो आप भी ये रेसिपी लाजमी ट्राई करिएगा। ये बहुत ही आसान और ईजी रेसिपी है, सबको पसंद आने वाली रेसिपी है। एक बार बनाएंगे तो बार बार बनाने को दिल चाहेगा। माशाल्लाह से बहुत टेस्टी और मज़ेदार बनकर तैयार होती है। अगर इस टाइम पर आके रेसिपी ज़रा भी अच्छी लग रही है तो जल्दी से लाइक कर दें। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, ताकि आपको मज़े की रेसिपी देखने को मिले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा और नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।